गाइस हाय गाइस, वेलकम टू अवर चैनल। हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हमारे मम्मी जी जो ड्राई कफ़ होती है उसके लिए एक घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं। मम्मी जी जो आप नुस्खा बता रहे हैं उससे जो ड्राई कफ़ होती है उससे काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है। आपने ये यूज़ किया पहले? हाँ जी। तो चलिए पहले आपको सामग्री बता देते हैं इसके लिए क्या क्या चीज़ों की आवश्यकता है। 100 ग्राम हमने कूजा मिश्री ली है, साबुत कूजा मिश्री को ग्राइंड कर लिया है। 100 ही ग्राम हमने काली मिर्च का पाउडर बना लिया है और 3 बड़े चम्मच हमने देसी घी लिया है, प्योर देसी घी 3 चम्मच भर के लिए हैं हमने। तो चलिए मम्मी जी बनाना स्टार्ट करते हैं। क्या करना है, सबसे पहले इनको मिक्स कर लेना है। इनको इस घी के बाउल में या कटोरी में इसे ट्रांसफ़र कर लेना है। ये देखिए अच्छी तरह से इसमें डाल देना है। ये देखिए सारा मिश्रण इसमें डाल के इसको हमने मिक्स कर लेना है। ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, बिल्कुल माहीन मुलायम इसका जो पेस्ट की तरह ये बन जाएगा। तो इसको एकदम से हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखिए आप देख सकते हैं मम्मी जी ने इसको बिल्कुल अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लिया है। अब मम्मी जी क्या करेंगे, इसकी गोलियां बनाएंगे। जैसे चूरन की हम गोलियां खाते हैं वैसे ही गोल गोल बना लेंगे। ये देखिए हथेली पे रख के, फिंगर्स पे रख के आप बना सकते हो। इसका जो आकार है आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंगली रख सकते हैं। जैसे मम्मी जी ने इसका आकार इतना रखा है, आप इससे छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं। वैसे इतना बहुत है, आप इतना रख सकते हैं। ये देखिए, तो ये देखिए हमारी ड्राई कफ़ की होम रेमेडी तैयार है। आप भी ट्राई कीजिए। इसे लेना कैसे है, इसे लेने के लिए हमें क्या करना है, 1 गिलास दूध और या फिर आप चाहते हैं दूध नहीं पीना चाहते तो पानी के साथ भी इसको ले सकते हैं। दिन में 1 बार लें, हफ्ते में इसका रिज़ल्ट देखें। हफ्ते भर